Students, you are welcome at my channel Poonam Pannu English Point. Now we are going to read poem Voice of the Rain written by Walt Whitman. The Voice of the Rain. In this poem, the rain has been personified and there is a fine conversation between the poet and the rain. The soft shower of the rain produces the pattering sound which acts like a music to the poet's ears. Being fascinated by it, he asks the rain who she is. The rain answers, which makes the poet surprised. The rain tells that she is the poem of the earth. Without her, the mother earth would remain lifeless and nothing can grow. In the absence of rain, the earth will lose her beauty and fascination. It gives life and completes her cycle happily. Let's read. And who are you? Said I to the soft falling shower. I means the poet. The poet asks to the soft falling shower means rain. Who are you? आप कौन हो? Which stays to tell gave me an answer as here translated. She replied to the poet, that is very strange to tell in words. She gives an answer. I am the poem of earth. उसने कहा she is the poem of the earth. Eternal I rise impalpable out of the land. Eternal means everlasting, जो हमेशा के लिए है. Impalpable, that can't be touched. The poet asks that she rises out continuously out of the land and the bottomless sea to upwards which can't be untouched and seen. जिसे ना देख सकते हैं ना ही छू सकते हैं, वो ऐसे लैंड के पार्ट से और बॉटमलेस सी से ऊपर उठकर चली जाती है. Upward to heaven whence vaguely formed, altogether changed and yet the same. There in the sky she rises upwards and from there she forms her shape in a vague form. मीन्स जब वो स्काई की तरफ जाती है, वेंस मीन्स जहाँ पर वैगुली फॉर्म उसका जो रूप है वो धुंधला हो जाता है एकदम से बदलकर एंड येट द सेम और फिर वैसा ही बन जाता है. आई डिसेंड टू लेव द ड्रॉट्स एटोमीज डस्ट लेयर ऑफ द ग्लोब. डिसेंड मीन्स टू कम डाउन, मैं नीचे उतरती हूँ. टू लेव मीन्स टू वॉश द ड्रॉट्स, सूखे कण. एटोमीज जो पार्टिकल्स होते हैं वो. डस्ट लेयर ऑफ द ग्लोब, ग्लोब के ऊपर, इस अर्थ के ऊपर जो धूल जमी हुई है उनके कणों को धोने के लिए मैं नीचे उतरती हूँ. एंड ऑल दैट इन देम विदाउट मी वर सीड्स ओनली. और इन सब में विदाउट मी, जब मेरे बगैर, जो अर्थ के नीचे जो सीड, जो बीज बो रखे हैं, लेटेंट जो छिपे हुए पड़े हैं, जो हिडन हैं, जिनका जन्म नहीं हुआ है, क्योंकि जब तक बारिश नहीं आती है तब तक बीज पौधे में नहीं पनपता. That means without rain the seeds which are lying in the earth remains hidden and unborn. They sprout to life when it only rains, and forever by day and night I give back life to my own origin. और हमेशा के लिए दिन और रात I give means जो वॉइस है वो जीवन देती है. टू माई ओरिजिन मीन्स अपने ही ओरिजिन, जो रिसोर्स जहाँ से उसका जन्म हुआ है वहीं से वो दोबारा से उसी अर्थ के ऊपर, उसी अर्थ पर जितने भी लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स हैं उन सब को धोने के लिए, जो बीज ज़मीन के अंदर दबे पड़े हैं उनको नया जीवन देने के लिए, ताकि वो पौधे के रूप में आ जाएं, उनको देने के लिए जो वॉइस है मीन्स जो रेन है वो नीचे उतरती है. एंड मेक प्योरिफाई एंड ब्यूटिफाई इट, और इस अर्थ को प्योर और ब्यूटिफाई बना देती है. फॉर सॉन्ग इश्यूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस आफ्टर फुलफिलमेंट, वंडरिंग रिकग्नाइज्ड और अनरिकग्नाइज्ड ड्यूली विद लव रिटर्न्स. जैसा कि सॉन्ग के बारे में बताया गया है, सी राइजेस लाइक ए सॉन्ग फ्रॉम द अर्थ एंड आफ्टर कंप्लीटिंग सी रिटर्न्स बैक टू द अर्थ विद लव. इट मेक्स हर नो डिफरेंस whether someone has heard her song or not. Means जब
बारिश मीन्स रेन नीचे उतरती है, वो एक गाने की तरह, एक सॉन्ग की तरह पृथ्वी पर घूमती है और प्यार से अपना जो लव है मीन्स जिस अर्थ से उसका जन्म हुआ है उसको लाइफ देने के लिए, उसको प्योरीफाई बनाने के लिए, उसको ब्यूटीफाई बनाने के लिए एफर्ट्स करती है। तो एक गाने की तरह चारों तरफ घूम जाती है सबको सुनाते हुए, लेकिन उसे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता इस बात से उसे कोई सुनता है या नहीं, क्योंकि वो बस अपना काम करने में इसी अर्थ को, अपने रिसोर्स को, जहाँ से उसका जन्म हुआ है ओरिजिन प्लेस को लाइफ देने के लिए एफर्ट्स करती रहती है। जो नैरेटिव यहाँ पे पॉइंट है वो ये कहना चाह रहा है कि जो रेन है वो मेक्स अस ऑल फील इलेटेड, हमेशा हमें खुशी देती है। इट सेटिस्फाई द थर्स्ट ऑफ द फील्ड्स, इट एक्ट्स लाइक ए मैसेंजर बिटवीन द फील्ड एंड द क्लाउड। द रेन rejuvenate dead plants and trees, it gives new life to all. The rain adds to the beauty of nature without any demand. Rain performs many functions on this earth. It adorns fields, valleys, garden and also regenerate dead plants. It helps to maintain earthly life. It is described here as a miraculous porter of life on the earth. So, this is the poem of the earth. I hope you have understood it. Thank you.